हाय गाइस, ये आप देख सकते हैं 400 टीआर का कूलिंग टावर है जो टेरिस पे माउंटेड है। इसमें कंडेंसर लाइन का पानी आता है। ऊपर फैन लगे होते हैं, फैन के माध्यम से पानी स्प्रिंकलर होकर गिरता रहता है और ठंडा होता है। इसमें एक रिटर्निंग पाइप है, एक सप्लाई पाइप है। ठंडा पानी वापस चिलर प्लांट में जाता है। वहाँ से पानी का टेम्परेचर एब्जॉर्ब करके दोबारा पानी गर्म होके इसके फिर वापस रिसर्कुलेट होता है। देन यही सेम प्रोसेस दोहराया जाता है। नीचे से गर्म पानी आता है, फैन के माध्यम से इस पानी को गर्म पानी को ठंडा करके कूलिंग टावर के माध्यम से वापस चिलर प्लांट में भेजा जाता है। इसमें ये वाइट कलर की जो टैंक ऊपर रखा हुआ है, ये कूलिंग टावर का केमिकल जो डोजिंग करते हैं स्केलिंग ख़त्म करने के लिए, उसमें यूज होता है। ये केमिकल को कुछ टाइम पे इंजेक्ट करता रहता टैंक में ताकि डिस्केलिंग ना हो प्लांट।